प्ले चेक करें जी। पहले प्रॉब्लम क्या थी, ये प्ले की वजह से प्रॉब्लम आती क्या है, जब गाड़ी को गियर लगाते हैं तो गाड़ी झटका लगाती है, तो ये वो प्रॉब्लम है। जब तक ये प्ले खत्म नहीं होगी गाड़ी ठीक नहीं होगी। तो इस गाड़ी के एक साइड की ये देखें आप, स्टारी जिसे कहते हैं, जिसे आप मदानी भी कहते हैं, वो टूटी हुई है। अभी ये मदानी भी चेंज करेंगे, ये कुपा भी चेंज करेंगे जिसे इनर कहते हैं। ये भी इनर है, ये भी टूटा हुआ है, अंदर से लूज है, चेक कर लें दोनों साइडों का। ये भी टक टक कर रहा है। ये इसके फेरिंग टूटे हुए हैं जो राइट साइड का है। आपकी गाड़ी के अंदर अगर इनर के अंदर से आवाज आ रही है या आप गाड़ी को गियर लगाते हैं तो झटका मारती है, तो गाड़ी के गियर का नहीं मसला हो सकता, गाड़ी के इनर का मसला आता है। और ज्यादातर 90% ये फॉल्ट आता है, और इस फॉल्ट के पीछे कई लोग अपनी गाड़ी का मुकम्मल काम करवा देते हैं और ये फॉल्ट फिर भी नहीं जाता। ऐसे फॉल्ट जानने के लिए अल शरीफ ऑटो को अभी सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह आपको अच्छी अच्छी टिप्स ट्रिक्स बताएंगे। अगर आपकी गाड़ी के अंदर कोई मसला है तो आप व्हाट्सएप के साथ हमारे साथ रब्ता करके अपनी गाड़ी का मसले को सॉल्व करवा सकते हैं। अल शरीफ ऑटो से। अल्लाह हाफिज़।